क्या आप लोग सुपर सेल कैसीफाई से फ़ोन लेना चाहते हैं? तो आज हम आप लोग को बताएंगे वहाँ से लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वहाँ से मैंने एक डिवाइस ऑर्डर किया है। वो रहने वाला आईफोन 16 प्रो मैक्स। अगर मैं उसकी प्राइस की बात करूँ तो बहुत ही कम प्राइस में मैंने वहाँ से बाय किया है। आप लोग सोच भी नहीं सकते मैं उतना कम प्राइस में वहाँ से बाय किया हूँ। जो प्राइस है वो फ़ोन का वो तो मैं लास्ट में बताऊँगा। तो आप अगर आप लोग यहाँ सुपर सेल कैसीफाई से खरीदना चाहते हैं तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ मेरे यूट्यूब चैनल के बारे में, वहाँ से आप लोग जाके एसएमएस कर सकते हैं व्हाट्सअप में। मैं आप लोगों को सीओडी ऑर्डर कर दूंगा। एंड देन आप लोग को मैं दिखा देता हूँ कि मैं फ़ोन कितने में ऑर्डर किया, और ये भी मैं दिखा रहा हूँ ऐप खोल के कि वहाँ पे फ़ोन की जो प्राइस है वो किस रेंज से स्टार्ट होते हैं, और आप लोग वहाँ ताकि आप लोग यहाँ से फ़ोन। तो आप देख सकते हैं ये मैंने सुपर सेल कैसीफाई का ऐप खोल चुका हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ सिंगल डिवाइस में कैसे क्या फ़ोन मिलता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ जो स्टार्टिंग प्राइस है आईफोन 11 का वो 12,000 में मिल जाएगा। ग्रेड की बात करूँ तो ग्रेड सी रहने वाले, और आईफोन 13 देख लो 16,900 में ग्रेड सी में मिलने वाला है। तो जो है लोग इंटरेस्टेड है वो फ़ोन यहाँ से मंगवा सकते हैं मेरे व्हाट्सअप नंबर कॉल करके। एंड देन मोटो देख सकते हैं एज नियो 40 नियो बस 10,000 में मिलने वाला है। आईफोन 15 प्लस सिर्फ 39,000 में, और ग्रेड भी चेक कर लो सी प्लस में ग्रेड रहने वाला। ओके, एंड देन आप लोगों को मैं बल्क सेक्शन भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे बल्क सेक्शन में भी काफ़ी अच्छे अच्छे फ़ोन मिलते हैं, देन चेक करो। सैमसंग गलेक्सी M36 का कंडीशन चेक करो। ये सिर्फ आपको मिलने वाला 8800 में, ठीक है 8800 में मिलने वाला। अगर मैं आईफोन की बात करूँ तो आईफोन भी देख लो, आईफोन 11 9,000 में स्टार्ट है, देख लो ब्लैक कलर में ये फ़ोन रहने वाला। और भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे डील आते हैं, देख लो आईफोन 15 प्रो बस 32,000 में। कंडीशन चेक करो, ठीक है कंडीशन चेक करो फ़ोन की, सिर्फ 32,000 में मिलने वाला। एंड देन आप लोगों को यहाँ पे अब मैकबुक दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैकबुक और लैपटॉप दोनों ही कम प्राइस में मिलता है। जो सामने ये मैकबुक देख रहे हैं ये मैंने वहीं से ऑर्डर किया हुआ है। तो देख लो 20,000 में आपको मिलने वाला है मैकबुक एयर 2020। ओके, एंड देन अब मैं दिखा देता हूँ कि मैंने जो फ़ोन मंगवाया था ऑर्डर सेक्शन में जाके, आईफोन 16 प्रो मैक्स। ओके, आईफोन 16 प्रो मैक्स चेक कर सकते हैं, सिर्फ मैंने बाई किया हुआ 54,999 में। तो चलिए अब मैं आप लोग को फ़ोन दिखाता हूँ और फ़ोन की कंडीशन दिखाता हूँ। अगर आप लोग कम प्राइस में आईफोन या फिर कोई भी मैकबुक का डील चाहते हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल के बायो में व्हाट्सअप का लिंक है, वहाँ से आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप लोग हर दिन मैकबुक और फ़ोन का लेटेस्ट। तो चलिए फाइनली आप लोग को मैं अब फ़ोन की कंडीशन दिखाता हूँ और फ़ोन मुझे कैसा मिला। मैं पूरी ईमानदारी के साथ फ़ोन की कंडीशन बताऊँगा और उसमें क्या क्या इशू भी बताऊँगा। इसको मैंने पहले ही अनबॉक्सिंग कर लिया था गाइस। अभी देखिए मैं आपको वापस से इसे खोल के दिखाता हूँ। ये मैंने आईफोन 16 प्रो मैक्स ऑर्डर किया था और ये मेरे को ऐसे रिसीव हुआ है। डिलीवरी बॉय के सामने ही मैंने इसे खोल के देख लिया था। अभी मैं फिर से आपको इसे खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए ऐसे कंडीशन में आया है ये देखिए, और यहाँ से ऐसे देख लीजिए। मैं इसे ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए मैं इसे ऑन करके आपको दिखा रहा हूँ। ऑन हो चुका है। इसका पासवर्ड भी मैंने सेट कर लिया था। ये मैं आपको दिखा देता हूँ। सेटिंग्स खोल जनरल अबाउट, यहाँ पे कोई भी मैसेज नहीं है। तो आप देख ही पाएँ जो मैंने सुपर सेल कैसीफाई से आईफोन 16 प्रो मैक्स मंगवाया था वो कितने अच्छे कंडीशन में निकला। अगर मैं उसका इशू की बात करूँ तो आप देख ही पाएँ जो उसका डिस्प्ले था वो अननोन था, और जो आगे वाला कैमरा था वो ब्लर था, इसी कारण चल नहीं रहा था। तो अगर आप लोग इस सुपर सेल कैसीफाई से फ़ोन या फिर लैपटॉप मैकबुक अदरवाइज़ कुछ भी बाई करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सअप नंबर दिया, वहाँ से आप लोग एसएमएस कर सकते हैं। अगर वीडियो आप लोगों का थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन सेट कर दें ताकि मुझे मोटिवेशनल मिले और आप लोग के लिए अच्छा अच्छा वीडियो लाएँ। और साथ में कमेंट में ये भी सजेशन दें क्या ये फ़ोन इस प्राइस में वर्थ इट है या नहीं है, और नेक्स्ट मैं किस टॉपिक पे वीडियो लाऊं या फिर कौन सा फ़ोन में सुपर सेल कैसीफाई से बाय करके अनबॉक्सिंग करूं, वो कमेंट में ज़रूर से लिख